क्या आप जानते हैं जब हम सो रहे होते हैं तो हमें खर्राटे क्यों आते हैं? क्या है कि जब हम जाग रहे होते हैं तब हमारे शरीर के सारे मसल रिलैक्स नहीं होते हैं, लेकिन जब हम सो रहे होते हैं तब हमारे शरीर के सारे मसल रिलैक्स हो जाते हैं। मतलब गले की भी मसल रिलैक्स होती होगी, जिसकी वजह से जहाँ से हवा जाती है वो जगह धीरे धीरे सिकुड़ जाती है। अब होगा ये कि जगह कम होने के कारण जब हवा अंदर आएगी तो वह प्रेशर बनाएगी, और यही प्रेशर की वजह से रिलैक्स मसल धीरे धीरे वाइब्रेट करने लगेगी, और इसी कारण से हमें शोर यानी कि खर्राटे आते हैं।